सविता भाभी के लड़के ने पूरे क्लास में टॉप मारा है और एक गधा सिर्फ 40% लाया है। जाने दो, गलतियां तो इंसान से ही होती है ना। ऐसे कैसे गलतियां इंसान से होती है? कल को कोई इससे पूछे तेरे पापा कौन है, तब तो मुझे मजबूरन चेहरा दिखाना पड़ेगा। पापा, आपके फोन पे सविता आंटी का मैसेज आया है। सविता भाभी इनको क्यों मैसेज कर रही हैं? लिखा है बाबू कल पार्क में मिलो ना। लगता है अपने पति को मैसेज भेज रही थी, गलती से मेरे पास आ गया। गलतियां तो इंसान से ही होती है ना। ऐसे कैसी गलतियां इंसान से होती हैं?